अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल है। उम्मीद करते हैं आप खैर खैरियत से होंगे। आज हमारा विज़िट है AQ कैटल फार्म पे। तो यहाँ पर बहुत बेहतरीन बेहतरीन जानवर है माशाल्लाह से। मतलब अभी तक जब से मैंने चैनल स्टार्ट किया अभी तक मेरा फर्स्ट किसी कैटल फार्म के विज़िट है। तो यहाँ पे आपको जानवर वगैरह दिखाते हैं। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत खूबसूरत जानवर खड़े हुए हैं। तो जानवर देखते हैं, इंशाल्लाह आपको भी दिखाते हैं। पहले वाला बच्चा देखें, माशाल्लाह माशाल्लाह यूनिक प्रिंट है, कितना खूबसूरत है माशाल्लाह। हाथ लगा के देखें, थोड़ा सा डर रहा है लेकिन आप देखें, सुभान अल्लाह बहुत खूबसूरत है यार। उसके बाद ये वाला है पिंक नोज़ में, माशाल्लाह सुभान अल्लाह, अल्लाह नज़र बस से बचाए, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। क्वालिटी वाली चीज़ें माशाल्लाह इनके पास AQ कैटल फार्म पे। देखें सुभान अल्लाह, बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। माशाल्लाह माशाल्लाह खूबसूरत चीज़ें माशाल्लाह। उसके बाद ये खड़े हुए दो बच्चे माशाल्लाह, इनको चेक करें, खूबसूरत चीज़ है। ये थोड़ा सा गुस्से वाला है, खूबसूरत चीज़ है माशाल्लाह से। माशाल्लाह माशाल्लाह इसका देखें गुस्सा करना कितना बेहतरीन लग रहा है, कितनी प्यारी चीज़ है माशाल्लाह। आप देखें, जानवर सी जानवर है माशाल्लाह। दोनों बच्चे थोड़े गर्म मिजाज के हैं और दोनों बच्चे ही बहुत खूबसूरत हैं, क्वालिटी वाली चीज़ें। आप ये कैटल का माल है माशाल्लाह। कैटल का माल तो आपको पता है खूबसूरत होता ही है, बेहतरीन चीज़ें होती हैं हमेशा से। बाकी और वीडियोस भी बनाते हैं। दूसरी तरफ चलते हैं, वहाँ के जानवर दिखाते हैं आपको। उस तरफ भी माशाल्लाह बहुत खूबसूरत खूबसूरत जानवर खड़े हैं, बाकी चीज़ें बहुत खूबसूरत खड़ी हैं। यहाँ ऐसे ही हम सरप्राइज विज़िट पे, तो इनसे बातचीत हुई नहीं है। इंशाल्लाह फिर जब आएंगे प्रॉपर वीडियो बनाएंगे, इनसे अपना आपका नंबर वगैरह भी शेयर कराएंगे और इनसे बात भी करेंगे कि कैसा माल है। माशाल्लाह माशाल्लाह ये ब्लैक वाला देखें, उफ क्या चीज़ है माशाल्लाह, दबंग चीज़ यार, क्या चीज़ है, खुदा की कसम देख के दिल खुश हो गया माशाल्लाह यार, ज़बरदस्त चीज़ है। नाव जालर चेक करें बच्चे की, उफ ख़तरनाक ख़तरनाक नाव जालर है माशाल्लाह यार, बेहतरीन। ऐसा गोल बच्चा बेहतरीन यार, बहुत आला चीज़ है। आप बैग देखें इसकी माशाल्लाह, उठान चेक करें, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। इसको थोड़ा निकालते हैं बाहर की तरफ। ओए होए सुभान अल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या चीज़ है यार, देख के दिल खुश ना हो जाए तो फिर बोलिएगा। के बाद हम आपको दिखाते हैं ब्लैक और वाइट। ओए हो सारे एक से बढ़ के एक है ना माशाल्लाह। ऐसे गोल गोल जानवर पहले कभी नहीं देखे मैंने, ज़ाती तौर पे फर्स्ट एक्सपीरियंस है किसी कैटल फार्म का विज़िट का। और माशाल्लाह देख के जो है ना दिल खुश हो गया। बहुत आला चीज़ें, यकीन माने बहुत ही आला चीज़ें, सुंदर सुंदर चीज़ें। क्या यार, इनकी कुर्बानी करने वालों का क्या नेक्स्ट लेवल होगा माशाल्लाह से। अभी तो इनमें 6-7 महीने पड़े हैं, फिर से 7 महीने बाद ये क्या कुर्बानी करेंगे, सुभान अल्लाह। इन जानवरों के बाद आपको एक और चीज़ दिखाते हैं, हैवी चीज़। ये चेक करें भाई, ये क्या शाकार है, सुभान अल्लाह, होए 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 माशाल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह। एक और बढ़ के एक से एक चीज़ है और दिल खुश हो गया कसम से, देख के ना मज़ा आ गया, देख के मज़ा आ गया। ओए हाय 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 हाय, सुभान अल्लाह। आप बताएं इनमें से तीनों में से कौन सा फेवरेट है आपका। मुझे तो ब्लैक वाला जो है ना दिल पे लग गया है, यकीन मानो। चोले बच्चे हैं माशाल्लाह, कलर वाले बच्चे बचोले। और ये वाला बच्चा, ओए होए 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 होए, अभी तो जान ही ले लेता मेरी यार ये वीडियो बनाने के चक्करों में, कसम से। बचोले बच्चे चेक करें माशाल्लाह, ये ब्राउन वाला चेक करें, इसके साथ ये वाइट वाला और वो दोनों सामने वाइट वाला। खतरनाक खूबसूरत चीज़ है यार, गोल चीज़ है, एक से एक नस्ल की चीज़ें पड़ी हैं इनके पास माशाल्लाह। मेरा तो पर्सनली बहुत दिल खुश हुआ, बहुत मेरे दिल में यकीन मानो ठंडक पड़ गई
आज मैंने काम से छुट्टी की थी, मैंने बोला दिन ज़ाया हो गया, लेकिन इनको यकीन मानो देख के ना दिन पूरा हो गया माशाल्लाह। और भी आपको दिखाऊंगा, वेट करें, और भी आपको दिखाऊंगा माशाल्लाह। खूबसूरत खूबसूरत चीज़ें वाइट, इसको देखें माशाल्लाह कितना खूबसूरत है। बाकी ये तीन तो आपस में एक दूसरे के साथ खेल रहे हैं ज़बरदस्त होके। और इनको देखें माशाल्लाह। यहाँ तक मुझे इजाज़त है वीडियो की, यहाँ तक बना सकता हूँ। बाकी माशाल्लाह बहुत खूबसूरत चीज़ें हैं यार, दिल खुश हो गया इनको देख के, ज़बरदस्त चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो ना तो वीडियो पे कमेंट करके बताना, फिर इंशाल्लाह आएंगे इनसे बात करके ना, इनके रेट्स वगैरह भी लेंगे और दांतों में भी बताएंगे क्या है। अभी तो ये प्लाई पे जानवर देते हैं, इन्होंने अलग अलग रेट्स, लेकिन वो अगर आप मेरे वीडियो को पसंद करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और वीडियो पे कमेंट वगैरह करके बताएंगे तो इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम आके इनसे रेट वगैरह भी लूँगा और इनसे पूछूंगा भाई अगर हमारे व्यूवर्स आपसे बात करें तो प्लाई का क्या सिस्टम होगा। लेकिन उसके लिए आपको वीडियो को, अभी तो विज़िट था तो अभी इनसे रेट वगैरह नहीं ले सकता था क्योंकि आपको पता है मामलात होते हैं कुछ। तो इंशाल्लाह मैं ज़रूर नेक्स्ट टाइम दोबारा विज़िट करूँगा और जल्दी विज़िट करूँगा, ये नहीं महीने डेढ़ में। अगर आपने कमेंट करके बताया कि इनके सब रेट ठीक है। बाकी जानवर आप एक दफ़ा देख लें दोबारा, माशाल्लाह एक से एक क्वालिटी चीज़ है, एक से एक बेहतर दोनों फ़ोटो सेल का माल है। लेकिन बात वही है कि मैं अभी इंटरव्यू तो नहीं कर सकता इनसे, इंटरव्यू की तो इजाज़त नहीं है। फ़िलहाल माल की वीडियो की इजाज़त है, वो मैं दे सकता हूँ, तो इंटरव्यू तो नहीं कर सकता। बाकी अगर आपको इसके रेट्स वगैरह भी लेने हैं तो मैं आपको रेट्स भी पता करके बता दूंगा नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह विज़िट करके ना प्रॉपर, तो आपको रेट्स वगैरह बता दूंगा इनके रेट्स वगैरह क्या हैं। तो व्यूअर जानवर देख के मेरा दिल यकीन माने बहुत खुश हुआ, और वो स्पेशली वो ब्लैक वाला तो मेरे दिल में छप गया। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें। जैसे कि मैंने आपको वीडियो के बीच में बताया कि हाँ मेरा सरप्राइज़ विज़िट था, तो यहाँ मैं किसी से बातचीत तो कर नहीं सकता था कि आप मुझे रेट बताएं और जानवर बताएं कौन कैसा है, कितने का है। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो वीडियो को आप लाइक कर दें और कमेंट करके बताइएगा कि आपने इनके रेट्स वगैरह भी लेने हैं। और इस फॉर सेल जो हैं वो थोड़े बहुत ही हैं यहाँ पर, ज़्यादातर प्लाई का माल है। और प्लाई आपने देख ली माशाल्लाह कैसी थी प्लाई, एक नंबर चीज़ें थी सारी। और ये इतना दूर भी नहीं है, बिल्कुल ये जो क्या नाम है चेक पोस्ट नंबर 2 है उसके बिल्कुल सामने ही है, साथ ही है। तो अगर आपको पसंद आए जानवर तो वीडियो को लाइक कर दें। बाकी अगर मज़ीद इस फार्म के बारे में जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइएगा। फिर मैंने उन भाई से बोला कि यार अगर मैं आपसे इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम में आपसे फार्म की प्रॉपर वीडियो बनाना चाहता हूँ, तो उन्होंने बोला आप आज ऐसे ही बना लो, फिर नेक्स्ट टाइम जब आओगे तो फिर आपसे प्रॉपर वीडियो बनवा लेंगे। ठीक है भाई, तो मिलते हैं तो मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में। और अगर वीडियो आपको पसंद आ जाए तो भाई को चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़।